हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, ये हमने टॉप लोड वॉशिंग मशीन है IFB की, और इसमें जो दिक्कत आ रही है कि ये जो मशीन है बहुत ज़्यादा डिसबैलेंस हो रही है। मतलब स्पिन जब करते हैं, स्पिन करते समय बहुत ज़्यादा इसका ड्रम खट खट की आवाज़ करता है और बहुत ज़्यादा साउंड होता है। तो अभी क्या है, इसका जो गियर बॉक्स है वो तो फिलहाल हमने गियर बॉक्स से भी नीचे पानी आ रहा था, गियर बॉक्स हमने चेंज कर दिया। गियर बॉक्स कैसे चेंज करते हैं वो वीडियो लिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। बाकी इसकी जो लेग वगैरह हैं, लेग भी हमें चेंज करना है। लेग के जो इसके ओल्ड वाले हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। इसके जो सॉकर हैं वो फ़िलहाल काम नहीं कर रहे हैं ठीक से, और इसी वजह से इसका जो ड्रम है बहुत ज़्यादा डिसबैलेंस है। कभी भी आप अगर लेग लेके आएँ, ये जो 4 लेगें होती हैं, दो इस साइड, वो मैं भी ओपन करके सब कुछ आपको दिखाऊंगा, प्रैक्टिकली दिखाऊंगा इसको आपको कैसे चेंज करना है। तो ये जो लेग होती है, सेम एक लेग ले जाएँ, उसके बाद जो है इसका जो साइज़ है सेम मिल जाएगा आपको, ठीक है। सेम साइज़ लेके आना है लेग का। तो ये जो लेग है बिल्कुल सेम है, कोई दिक्कत नहीं है, आपको भी सेम लेके आना है। और इसको मैं चेंज करके दिखाता हूँ। इसकी क्या है, पीछे के स्क्रू जो है हमने पहले से ही रिमूव कर रखे हैं, आगे के भी कर रखे हैं। और इसका जो पैनल है वो ऊपर उठाते हैं, पैनल उठा के, और उसके बाद जो है एक लेग हमने ऑलरेडी निकाल रखी है। और इसका चाहें तो ड्रम मतलब ऊपर ले सकते हैं, उसके बाद में इसमें अंदर कर दें चाहे तो। बाकी इसका जो प्रेशर सेंसर है वो भी निकाल दें। इस ड्रम को हम ऊपर लेते हैं, ठीक है। तो क्या है, ये वाली जो लेग है, ये लेग उठाते हैं यहाँ से। इस लेग को जब ऊपर लेंगे तो आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, ये लेग जो है इस तरीके से इसको मतलब घुमाना है। और इसका एक लॉग होता है, वो मैं करीब से थोड़ा दिखाऊंगा आपको लॉग, जिससे कि अच्छे से समझ आ जाए। तो ये जो लॉग है इस तरीके से स्लाइड करना और ये ऐसे निकल जाता है, ठीक है। इसी तरीके से ये दोनों साइड की, ये भी दोनों आपको इस तरीके से ओपन करना है। हमने फिलहाल 2 की ऑलरेडी कर रखी, 2 की और करना है। और उसके बाद जो न्यू लेग है वो मैं इसमें डाल के, और उसके बाद जो है मशीन हम ऑन करके स्पिन मोटर चलाते हैं। ड्रम को जो है हम बाहर लेते हैं। बाकी इसकी जो ड्रेन कॉक है वो हमने निकाल दी, इसको बाहर लेके उसको चारों हमें इसी साइड लगा देना। अच्छा, मैं एक चीज़ और बताऊँगा आपको, ये लेग तो फिलहाल हमने लगा देनी है। बाकी इसकी जो लेग हैं वो उठा के दूसरी साइड रख देना है, चारों हटा देना है यहाँ से। एक ये है और एक ये है, ये चारों निकाल के उसके बाद नई वाली जो है वो हम इंस्टॉल करके दिखाते हैं। जो है नीचे से लेना है, नीचे से लेग इस तरीके से लेना है। उसके बाद जो है ये फंस जाएगी इसमें, ठीक है। जब ये फंस जाएगी उसके बाद ये जो चीज़ है वहाँ पे आ जाएगी, और थोड़ा सा इसको ऊपर कर देना है जिससे कि ये बाहर आ जाए। बाकी ड्रम में ये लग जाएगा इस तरीके से। ये भी चारों आपको इसी तरीके से अटैच करनी है इसमें। चारों लेग लगा के उसके बाद इसमें हम ड्रम इसमें डालते हैं और फिर दिखाते हैं। तो लेगें जो हैं चारों हमने इंस्टॉल कर दी। बाकी ड्रम जो है इसके अंदर लेना है, और उसके बाद जो ड्रेन पाइप है उसको भी पहले निकाल दें जिससे कि दिक्कत ना हो। तो ये फ़िलहाल जो है ड्रेन पाइप पहले निकाल दें, उसके बाद जो है ये लेग जो है उसमें लगा देंगे। इस पाइप को क्या है यहाँ से इस तरीके से इसमें लगा देना, और पेंच जो है दोनों टाइट कर देना। ये पेंच है, इस पेंचकस से ये 2 पेंच लगे होते हैं, दोनों कर देना है। उसके बाद जो है ये चारों लेग हैं, हमें इसमें पास में 2 लॉग ये हैं, और इस लॉग में इस तरीके से इसमें लेनी है। और उसके बाद जो यहाँ से ऊपर निकल जाएगी, और यहाँ से लेके इस साइड आपको फिट कर देना है। जब फिट कर देंगे अच्छे से तो उसके बाद इसमें लॉग आ जाएगा। ये लॉग जो है लॉग इस तरीके से निकाल देना है, ये लॉग निकाल के, और उसके बाद जो है ये चीज़ ऊपर लेना है, ऊपर के साइड। जब ऊपर लेंगे इसको तो फिर उसके बाद जो है लेग जो है ऊपर आ जाएंगे, और लॉग एक साइड से पहले डाल देना है, फिर उसके बाद दूसरी साइड से डाल देना है। इस लॉग में लेके और उसमें फांस देने है ऊपर, ये इस तरीके से। अब क्या है, आपको इसको स्लाइड करना है और इस तरीके से घुमा देना है। फिर उसके बाद जो है इसको रख देना है, और इसी तरीके से जो 3 रह गई वो भी इसी तरीके से डाल देंगे इसमें। तो वाइड वाली जो है नई वाली थोड़ी दिक्कत दे रही है, तो हमने जो ओल्ड वाली है वही डाल दी है इसके अंदर, और वो आराम से आ रही है। जो लॉग है इसको अच्छे से उठा के और इसमें फिट करके इसको स्लाइड करके बस इस तरीके से इसको भी रोक देना है। उसके बाद चारों लॉग इसी तरीके से रखना है। फिर इसको फिट करके फिर मैं ऑन करके दिखाता हूँ।
तो ये जो है चारों लेगें इसकी फिट हो गई। ड्रम की जो है ड्रम इसके अंदर आ गया है। बाकी हमने ड्रेन सी लगा दी। अभी क्या है इसका पैनल लगा के उसके बाद जो है ऑन करके स्पिन मोड पे फिर मैं दिखाता हूँ। तो अभी क्या है इसको फिट कर दिया। बाकी मशीन जो है वो ऑन करके मैं दिखाता हूँ। यहाँ पे क्या है स्पिन मोड पे सेलेक्ट करते हैं, बाकी इसको स्टार्ट करते हैं। और इसका मैंने अभी क्या है डोर लॉक जो है वो डायरेक्ट कर दिया, इसकी आपको दिख जाए, समझ आ जाए कि अब तो साउंड नहीं कर रहा है इसका ड्रम। पहले क्या है खटफट की बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी, बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा था। तो अभी क्या है मैं इसको ऑन कर दिया है। ऑन करने के बाद जो है ये जैसे ही ऑन होता है फिर उसके बाद रिज़ल्ट आपको नज़र आ जाएगा कि साउंड कर रहा है या नहीं। तो आप देख रहे हैं ये बिल्कुल ही नॉर्मल चल रहा है। इससे पहले क्या बहुत ज़्यादा खटफट की आवाज़ आ रही थी, बहुत ज़्यादा मतलब साउंड कर रहा था। खाली भी चला रहे तब भी बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा था। तो ये दिक्कत आ रही थी। एक तो फिलहाल इसका गियर बॉक्स था, नीचे से पानी आ रहा था, इस वजह से भी बहुत ज़्यादा साउंड था। प्लस इसकी जो लेगें थी चारों जो हमने चेंज की हैं वो दिखाई थी, उसकी वजह से भी ये ड्रम जो है खटपट की आवाज़ बहुत ज़्यादा कर रहा था। अभी क्या है नॉर्मली एकदम अच्छे से चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है इसका ड्रम जो है, आप देख सकते हैं। फिलहाल नॉर्मल जो मोटर का और ड्रम का साउंड होता है वही साउंड है, बाकी एक्स्ट्रा कोई साउंड नहीं है। और थोड़ा जो है जहाँ पे मशीन रखेंगे वो भी लेवल में होना चाहिए, मतलब फर्श वगैरह जहाँ पे भी रखें लेवल में होना चाहिए। फिर आप स्टैंड ट्रॉली का यूज़ कर सकते हैं, उससे भी सेफ़ रहता है। इससे क्या होता है अगर डिसबैलेंस होता है तब भी साउंड करता है, तो उसका भी ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नहीं विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर दो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।